आज जो है हमारा लायंस क्लब ऑफ कलकत्ता मेट्रोपॉलिटन, इसका आज इंस्टॉलेशन हुआ। ये क्लब फरवरी महीने में 2024 में आरंभ हुआ था। अभी ये लायनिज्म का जो साल होता है, 1 जुलाई से 31 जून तक होता है। प्रेसिडेंट, सेक्रेटरी, वाइस प्रेसिडेंट, कमिटी, उनको टेबल पे बिठाने का, उनको एक पोस्ट को देने को हम लोग इंस्टॉलेशन बोलते हैं उसको। वही आज इंस्टॉलेशन का कार्यक्रम था यहाँ पर। कौन क्लब में क्या पूरा? ये क्लब है कलकत्ता लायंस क्लब ऑफ कोलकाता मेट्रोपॉलिटन। आज इंस्टॉलेशन कौन हुआ? आज इंस्टॉलेशन डॉक्टर अशोक पुद्दार एंड इसका जो टीम है वो लोग का इंस्टॉलेशन हुआ है। आज जो ये मेट्रोपॉलिटन क्लब बना है नया, हालांकि इसमें हमारे जो डॉक्टर अशोक है पुद्दार, वो पुराने लायन है और उन्होंने नई जिम्मेदारी लेके जो ये क्लब बनाया है। গত 30 জুলাই লায়ন্স ক্লাব অব কলকাতা মেট্রোপলিটনের ইনস্টলেশন হল। এবছর ফেব্রুয়ারি 2024 পথ চলা শুরু করেছিল লায়ন্স ক্লাব অব কলকাতা মেট্রোপলিটন। ইন্টারন্যাশনাল লায়ন্স ক্লাবের অ্যাসেসমেন্ট ইয়ার 1 জুলাই থেকে নেক্সট ইয়ার 31 জুন লায়ন্স ইয়ার ধরা হয়। এই কারণে এই সময়টা হলো ইন্টারন্যাশনাল লায়ন্স ক্লাবের ইনস্টলেশন টাইম। কলকাতার বাইপাস সংলগ্ন দ্য স্প্রিং ক্লাবে এক অনুষ্ঠানে ইনস্টলেশন সেরিমনি হল লায়ন্স ক্লাব অব কলকাতা মেট্রোপলিটনের। ডক্টর অশোক পোদ্দার প্রেসিডেন্ট মনোনীত হয়। তার নেতৃত্বে নতুন কমিটি গঠিত হয়। আগামীতে সমাজসেবা এবং দেশের সেবার কাজে লায়ন্স ক্লাব অব কলকাতা মেট্রোপলিটনকে নেতৃত্ব দেবে এই কমিটি। প্রসঙ্গত উল্লেখ্য, এই সংগঠনের সমস্ত সদস্যই চিকিৎসক। ইন্টারন্যাশনাল লায়ন্স ক্লাব একটি আন্তর্জাতিক সমাজসেবী সংগঠন এবং যার সমাজসেবার একটা বড় অংশই হল হেলথ ট্রিটমেন্ট এবং ব্লাড ডোনেশন। এই তিনটি কাজ দীর্ঘদিন ধরে ডক্টর অশোক পোদ্দারের নেতৃত্বে করে আসছে এই কমিটি। এখন পাকাপাকিভাবে ইন্টারন্যাশনাল লায়ন্স ক্লাবের সাথে যুক্ত হয়ে সমাজসেবা এবং দেশের সেবার কাজে আরও বেশি গতি পাবে তা বলাই বাহুল্য। দীপরায় রিপোর্ট, নিউজ আইল্যান্ড 15। তো লায়ন্স ক্লাব কলকাতা মেট্রোপলিটন চালু হলো, এটা নতুন ক্লাব। তো অনেকে মিলে এই ক্লাবটা তৈরি করা হলো উইথ লট অফ সোশ্যাল মোটিভস। ভবিষ্যতে মেম্বার সংখ্যা বাড়বে, অ্যাক্টিভিটি বাড়বে, নানা রকম সামাজিক কাজকর্ম, স্পিরিচুয়াল অ্যাক্টিভিটিস হবে এবং সোসাইটি যাতে এগোতে পারে, সব রকম লোকজন সবার যাতে নানারকম কাজকর্ম করা যায়, ইনভলভিং ভেরিয়াস সেক্টরস অফ সোসাইটি, চিলড্রেন ডেভেলপমেন্ট, ওমেন ডেভেলপমেন্ট, অন্যান্য যা যা ভালো ভালো কাজ করা সম্ভব, সবাই মিলে সেই কাজটা করা সম্ভব হবে। এবং আমাদের অনিলবাবুর নেতৃত্বে, আরও সবাই, অশোকবাবুর নেতৃত্বে, আরও যারা আছেন, সবাই মিলেমিশে এই সোসাইটি, এই ক্লাবটাকে অনেক দূর এগিয়ে নিয়ে যেতে পারবেন। আমরা সবাই চেষ্টা করব ওনার হাত শক্ত করতে। আমার নাম ডক্টর ভবতোষ বিশ্বাস। আমি জিতনে ভি মেম্বার্স হ্যাঁ ডক্টর মেম্বার হ্যাঁ ও আপনি এক সেবা কে ভাবনা সে ইয়াঁ পে জুড়ে হ্যাঁ উনকো সমাজ কো কুছ দেনা হ্যাঁ কে অন্দর মে ইনকা ইয়াঁ পে কোই ইনকাম করনে কা কোই মকসদ নহীঁ হ্যায়। আপনি সেবায়ে, আপনি ইন্টেলিজেন্সি জো সমাজ কো দেনা চাহে, জিতনা জ্যাদা দেনা চাহে, ইয়ে উনকা উদ্দেশ্য হ্যায়। উস উদ্দেশ্য সে ইয়ে ইকট্ঠে হুয়ে হ্যায় আর আগে চল করকে ইয়ে আপনা স্ট্রেংথ বড়ায়েঙ্গে और समाज को जो है मेडिकल ट्रीटमेंट, डॉक्टर्स ट्रीटमेंट जितने ज़्यादा हो सके लोगों तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे। और लोग जितने मेडिसिन के ऊपर में आधारित हैं, उनको मेडिसिन के अलावा अपने कल्चर लाइफ, सिविल लाइफ जीने का ये सोचे हैं, सबको समझाएंगे। मैं प्रमिल रुंगटा, डिस्ट्रिक्ट वाइस डिस्ट्रिक्ट गोंडा। फर्स्ट ऑफ ऑल आई वुड लाइक टू कॉन्ग्रेचुलेट डॉक्टर अशोक पोद्दार प्रेसिडेंट, उनकी टीम को मैं तहे दिल से धन्यवाद देना चाहता हूँ कि वो आज कई वर्षों से एज ए डॉक्टर सेवा कर रहे हैं और एज ए लाइन भी वो, मैंने जैसे अभी उनके बारे में सुना कि वो 1981 से लाइन से जुड़े हुए हैं और वो 24/7 सेवा कर रहे हैं। और जो नीडी पीपल्स हैं हमारे, आज जो जिनके पास आज समझ लीजिए पैसा नहीं है, सामर्थ्य नहीं है जिनके पास, उनकी वो सेवा कर रहे हैं और अपने मन से कर रहे हैं, अपने परिवार को छोड़ करके वो सारा काम कर रहे हैं पब्लिक के लिए। बहुत ही बड़ा सेवा का काम कर रहे हैं और मैं उनको ये बोलना चाहूँगा कि आगे भी वो इसी तरह नीडी पर्सन को सेवा करते रहें। हम लायन बिमल कुमार जैन, जोन चेयरपर्सन। मैं उषा पोद्दार आज लायंस क्लब का
एस्ट्रोलोशन होने आई, तो यहाँ पर मैं डायरेक्शन देना चाहूँगी कि इस क्लब को सुचारू रूप से चलाया जाए और समाज सेवा अच्छी ढंग से करने की चेष्टा करें। कोई भी काम में उत्तेजित ना हो और पूरी सावधानी बरतने के बाद सारे समाज सेवा करना चाहिए। आगे जो अपना क्लब का जो सोशल वर्क है वो तो करते ही रहने पड़ेगा, ये अपना मेन उद्देश्य होता है। क्या क्या करते हैं? जैसे इसमें मास मैरिज मैरिज होता है, हेल्थ चेकअप होता है, आई ऑपरेशन होता है, हार्ट का ऑपरेशन होता है, न्यूट्रिशन मेंटेन होता है, बच्चे लोग का साइड फास्ट होता है, तो इस तरह से पीस पोस्टर होता है, ये सब लाइनेज का बहुत सा लॉट ऑफ वर्क है। मुफ्त में होता है पैसा? ये कोई पैसा नहीं लगता, मुफ्त में ही होता है, ऑपरेशन भी मुफ्त में होता है। तो आपका फ़ायदा क्या है? ये तो समाज को फ़ायदा होना चाहिए, हमारे फ़ायदा तो देखने से नहीं होगा, समाज का फायदा। समाज के लिए? समाज के लिए। सोशल सर्विस? सोशल सर्विस। ये तो 1981 से मैंने लाइनिज्म पकड़ा है, आज 2024 है, अभी तक कंटिन्यू है, अभी लास्ट दिन तक चलते रहेंगे, तब तक करेंगे। ये लाइनिज्म में इसी तरह से होता है, ब्लड रिलेशन हो जाता है, तो इसको लाइनिज्म बोलते हैं।